हे गाइस, रोहन हियर एंड बैक अगेन विद अनदर वीडियो। और इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि अनोइंग नोटिफिकेशन से छुटकारा कैसे पाए। तो उसके लिए सबसे पहले जाना होगा प्ले स्टोर में, क्योंकि सबका सॉल्यूशन एक ही है हमारा प्ले स्टोर। और इधर आपको सर्च करना है वॉल्यूम नोटिफिकेशन, और ये रहा हुआ ऐप। तो मैंने पहले ही इसको इंस्टॉल करके रखा है टेस्टिंग के लिए, तो मुझे पसंद है इसके, इसलिए आपके सामने रख रहा हूँ। तो इसको ओपन करते हैं और आपको ऐसा कॉलम मिल जाएगा। तो आपको जो नोटिफिकेशन से प्रॉब्लम है वो इधर सिलेक्ट कर सकते हैं आप। तो इधर ऐसे सिलेक्ट कर दीजिए, और जैसे ही आप इधर आएंगे तो आपको ये ऑप्शन मिल जाएगा। तो आपका ज़्यादा करके अभी एंड्रॉयड डिवाइस का ये ऐसा रहता है वॉल्यूम बार। तो आपको इधर से सिलेक्ट करके म्यूज़िक का वॉल्यूम बढ़ाना है, घटाना है, हेडफोन का वॉल्यूम और ये वॉल्यूम। तो ये बहुत मुश्किल हो जाता है हमारे लिए। तो आप क्या कर सकते हैं, सिर्फ स्वाइप डाउन कीजिए आपका नोटिफिकेशन बार से, फ़ोन का साउंड बढ़ा लीजिए, म्यूज़िक का साउंड बढ़ा सकते हैं, नोटिफिकेशन साउंड कम कर दीजिए, ये बढ़ा सकते हैं, अलार्म बढ़ा सकते हैं। तो ये बहुत हैंडी पड़ जाता है कुछ लोगों के लिए। नहीं तो आपको इधर जाके सिर्फ आपको ऐसा करके सिर्फ 3 ऑप्शन मिलता है, तो आपको इधर सब ऑप्शन वन टच पे मिल जाएंगे। जैसे कि मुझे अब अलार्म लो करने का है तो मैं अलार्म लो कर सकता हूँ। ये सब ऑप्शन आपको इजीली मिल जाएंगे। तो आई होप ये अब आपको यूजफुल रहे। सो थैंक यू फॉर वॉचिंग गाइज। दिस इज़ योर होस्ट रोहन गणवेश साइनिंग आउट। टिल देन, स्ट्रेस सैक्सी बाय बाय।